अरे ये क्या है? रोटी के पराठे। मतलब रोटी क्या पराठे? रोटी के पराठे। क्या है, कल शाम की रोटी बची थी ना, उसका भूका कर दिया, फिर उसमें थोड़ा सा पानी डाला, फिर उसमें थोड़ा सा पराठे का आटा डाला और उसको मिला के एक नया ही आटा बनाया और उसमें से बनाया रोटी के पराठे। किसने सिखाया ये रोटी के पराठे? टीवी में से सीखा, वो दोपहर में शो आता है ना, पटवर्धन बाई के पराठे।